Can we come in? यार तुम्हारा तो बहुत अच्छा है यार। देखो भाई ये हमारे साथ नाइंसाफी का है कोई रे। इसको तो पलंग भी मिला है देखो। ये मतलब यार तुम लोग लड़की होने का फायदा उठाते हो हर बार। ये मेरा कैंप है। ये हमारा कैंप है। ये हमारा कैंप है और ये पलंग मेरा है। सुन तू जमीन पे सोएगी, मैं पलंग पे सोऊंगा। ओके ठीक है। कैंप के अंदर गीजर वाला टॉयलेट। वाह, मेरे को तो लगा था पता नहीं कुछ होगा कि नहीं होगा। अंदर आ जाऊं? हाँ वाह, अरे आपका कैंप भी बड़ा अच्छा है यार। उधर क्या है? हाँ बर्थडे गर्ल यही बनेगा आज तो बर्थडे करदा। सही है सही है सही है सही है। तो वो दिखाओ ना वहाँ पे क्या है। अरे ये भी अच्छा है। वाह, आपके वाले में स्पेस ज्यादा है यार। यहाँ पे क्या है और? अरे कुछ नहीं है, मेरे को लगा यहाँ भी कुछ है। वाह यार, इनका भी बड़ा सुंदर है। वाह, तो बाल्टी कितनी सुंदर है ये वाली। मेरे को लगा उसमें छेद हो रहे हैं। तो कैंप काफी बढ़िया है और चलो अपन घूम कर आते हैं, गाने का बजने देखते हैं। कैंप भाई बहुत सही है और गाने बज रहे बड़े बढ़िया वाले। आ जाओ। अरे अपनी तो ट्यूनिंग हो रही है देखो ना, मैंने तो अभी ध्यान दिया। देखो अब भूख लग रही है। अरे ऐसा सिस्टम है क्या यहाँ पे? देखो ये देखो बढ़िया। चलो ये क्या है? खीर। कल अपन जाएंगे ना खीर गंगा, तो इसलिए अपन को खीर मिल रही है। बढ़िया। हाँ भाई चावल खा रहा हूँ। चावल खा रही हूँ चावल। और मिस्टर ब्लॉगर, ए ब्लॉगर, क्या बोलना चाहता था? क्या कहना चाहते थे आप? मैं ये कहना चाहता हूँ कि टेस्ट करके बताते खाना कैसा है। वो देख के तो लग रहा है ना शादी में जो फोटोग्राफर हो रहे थे ना, फोटोग्राफर वीडियो शूट करते हैं खाना खाते टाइम। स्टार्टिंग से मेरे को और तुम लोग बैठे भी ऐसे ही हो। बारात में नहीं आए। शुरू से भी ऐसे लगा था एक बारात की बस में जा रहे हैं। भाई ये फोटोग्राफर ये तो सच में ऐसा लग रहा है जैसे शादी में आए होते हैं कर रहा है। हाँ भाई सही है। एक नंबर भाई। कैसा मामला? भैया पैसे ज्यादा दोगे तो यहाँ बैठोगे। अच्छा, खाना कैसा लगा? एक नंबर। ये हमारे भैया भी आ गए। तो भैया वो कुछ बताओ अपने कैंप के बारे में, कबीरा कैंप के बारे में। आप बताएंगे तो आपको कैसा लगा, क्या रहा? हमें तो एक नंबर लगा सारा कुछ। मेरी तरफ से मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि 101 मिले। हम भी अगर बच्चे होते नाम हमारा होता गबलू गबलू खाने को मिलते। लड्डू हैप्पी बर्थडे टू यू। बुक मारो। बर्थडे की गिफ्ट कराना आप भी करो ना, थोड़ा डांस करके दिखाओ दोनों। ਨੀ ਉਦੋਂ ਜੱਟ ਦਾਰੂ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਚ ਡੁੱਬਦੇ। दिल्ली से कि हमारा देश आज़ाद हुए बहुत साल बीत चुके हैं, लेकिन हमारा देश अभी तक पूरी तरह आज़ाद नहीं हो पाया है। कुछ लोग पहले से समझदार हैं, कुछ लोग शायद मेरे रैप सुन के समझदार हो जाए। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि बेवकूफ़ी में कुछ नहीं रहता यार। समझदार हो ना, समझदारी की बातें करो। जैसे बड़ी खूब गई हैं बातें जो कुछ ही समझ है पाते, ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, पर धर्म देश के नाम पे करते हैं यहाँ कुछ लोग लड़ाई। क्यों करते हो तुम लड़ाई, क्यों मचाओ तुम तबाही? ये देश तुम्हारी माँ है, इसे दर्द न दो तुम मेरे भाई। माता है भारत में, भारत है मेरी माता। इंसान हो के भी मैं ना इंसानियत
को निभा पाता। और ये ही कहता जाता कि हिंदू हूँ मैं, मुस्लिम हूँ मैं सिख हूँ मैं ईसाई हूँ, धर्म मेरा अच्छा, है एक ना हो किसी भैया। का भी मैं भाई। राहुल इतना प्यारा लिखा है। सही में मजा आ गया राहुल, मजा सही लगा ना? आ गया बहुत ये ज्यादा। पूछ ले, नवीन से पूछ ले। कैसा लगा भैया? दिल को छू गया, मतलब याद दिला दी तुम्हें। किसको याद से बंद मतलब लाइनें रिलेट हुई है नहीं? अरे आप लोग देखो अभी मैं उतना बड़ा तो नहीं हूँ, मैंने उतनी लाइफ तो देखी नहीं, बट मैंने सोचा ऐसा कि ऐसा होता है आगे चल के। मतलब कॉलेज के बाद और 3 साल पहले ही गाता है ये गाना, बहुत पहले। बहुत कुछ बोल दिया है मतलब। तो ये गाना सुनने के बाद ही मेरे को पापा ने सपोर्ट करना स्टार्ट करा। ऐसा तो सही था ऋतिक भैया? ऐसा लिखना स्टार्ट करो। बनता है। चालीस भैया, नितिन भाई कैसा लगा? बहुत बढ़िया भाई। बहुत बढ़िया यार भाई, दिल से करते हो हाँ लोगों के लिए। हाँ अरे के लिए कभी भी एक और कुछ नहीं। अभी जितने लोग पटियाला भाई, तूने मेरे को उसे 3-4 सुनाए थे। आज फिर से याद तेरी आ रही है, वैसे जाना मुझको बहुत ही सता रही है। एक बार आज मुझको गले से लगा ले, हम दोनों के फासले मिटा दे। कितना खुश रहते थे हम दोनों एक दूसरे के साथ में, हर पल रहता था तेरा हाथ मेरे हाथ में। रात में जैसे कि हम व्हाट्सएप पे बातें करते थे बेवजह बेमतलब की बातों पे लड़ते झगड़ते थे। गुड मॉर्निंग, अलाइन बॉय दिस साइड। और ये साहिबा अभी तक सो के नहीं उठी है। पलंग घेर के सो रही है पूरी अकेली, देखो है। अच्छा ते चल रही है लौंडिया, कोई नहीं बेटी कोई नहीं, ये भी है। लेकिन ठंड ठंड नहीं लगी तेरे को? 3 कंबल, मैं तो जैकेट पहन के सो गया था, मैं तो तारी तक नहीं भाई। भाई बहुत ठंड है यार। और भाई क्या चाल, कहाँ आ रहे हो? अच्छा यहाँ पे नदी है क्या? चले आओ, चले ना, चलो आप भी चलो। और भाई क्या हाल चाल? सही है भाई। ठंड लगी रात में? अरे बहुत ठंड लगी यार, 2 कंबल ओढ़ के सोया मैं जैकेट पहन के। मतलब फिर बाद में सही हो गया था मामला। ये सही है यार। वाह, आवाज़ यहीं तक आ रही है, इतनी तेज़ आवाज़ आ रही है नदी की। और रात में तो अलग ही मज़ा आ रहा था भाई, नदी की आवाज़ आ रही है। देखो कितना सही है भाई। वाले अच्छा भाई, क्या व्यू है भाई यहाँ का, वाह मस्त है भाई। भाई बहुत प्यारा व्यू है और बहुत मतलब मज़ेदार है। मतलब आंखें खुल गई यार सुबह उठते ही, देखो बहुत सही है, बहुत सही है, बहुत ज़्यादा सही है। अभी तो नदी दिखाते तुम्हें, चलो। गुड मॉर्निंग एवरीवन। मजे ले रहे हो भाई? कितना सही लग रहा है। यहाँ नीचे आने का रास्ता नहीं है? रो देगा कितना डेंजर। नहीं नीचे मतलब साइड में किनारे में, जैसे वहाँ पे था। होगा शायद से भाई। कितना सही लग रहा है यार ये वही वाली नदी है ना ब्यास नदी। तो साहिबा अगर इसमें नहाने को बोलूं तो तेरे को? हाँ हाँ तो बोल तो सही। बनाऊंगी चल। हाँ? तो मुझे क्या मिलेगा मतलब? कुछ भी मिलेगा। वो सब तो छोड़, पहले ये बता ये फूल कैसे हुआ? घुटना चीर के फूल बाहर आ गया। वाओ बिहाइंड द सीन। आ रही सही? ये कितने सुंदर फूल है भाई। वही तो भाई नेचर के साथ खिलवाड़ हो गया। नेचर के साथ खिलवाड़ कर दिया सौरभ भाई तुमने यार। ओ वाह, तो फोटोग्राफर भी जहर वाली है री। ये मेरे को भेजी वाली फोटो। हाँ? ये तेज चल रही है कि 40 रुपए एक फोटो। भाई मनाली के भाव से बता रही हूँ और चीज के डबल से। मनाली के भाव से। ओ, ओ, ओ,
वहाँ भी लगा रखा है अलग जगह। केसर यूज किया, हम थोड़ा तेज हो गए। केसर चाहिए केसर। बाप रे, अरे भाई साहब केसर नहीं चाहिए। शिलाजीत और साला हर दो हमको टेंपल में मिल गए 10 से 15 लोग। मैंने कहा आखिरी में मैंने उसको बोला देखो अब कोई मिला ना उसको मारूंगी। अबे शुक्र मना में यहाँ कोई नहीं मिला। मिला 800 रुपए की बारह यहाँ पर नहीं मिला, यहाँ पर मिलेगा मार्केट में जाएंगे ना अपन। हाँ। कोई ना कोई मैंने वो बोला, मैंने कहा अब कोई मिला तो मैंने कहा मारूंगी। मुझे बूढ़े अंकल लिखे, मैंने कहा इसको क्या मारूंगी यार, मैं छोड़ इसको। अबे यार हर 2 मिनट पे केसर चाहिए केसर केसर। कल वे वो सौरभ आ गया बस में, मतलब पीछे की साइड से। हाँ। हमको लगा कोई सही में बेचने के लिए आया है। हाँ भाई ये अपने वाली ये नहीं बिल्कुल है। अबे यहाँ के डॉगीज बड़े प्यारे हैं यार। हाँ क्या चीज? ये अपने नहीं है, दूसरे ग्रुप वाले। अबे कितनी सही जगह लग रही है यार ये। मैं तेरे से सोच रहा हूँ तू चाय पी रही है, तेने ध्यान से जब मैं ऊपर चढ़ के देखा मैंने कहा है पानी पी रही है वो सिप सिप करके सुबह सुबह है। वही अच्छा गर्म पानी है। अरे भाई देख यहाँ से उतर के वहाँ चलते हैं। बता नवीन भैया आओ नीचे चलते हैं। नीचे अरे ये रहा ना, आराम से जियो। चेरी मेरी चलो। हाँ ये पत्थर तो बढ़िया भाई। हाँ ले खुदा का नाम और चढ़ जा चूली पे आराम से। सुन एकदम से पैर मत रख लियो, तो गहरा भी हो सकता है, अंदर ही जाएगी। ध्यान से आराम से जाइयो। गई आराम से। ओए सुन हो, फोन हाथ में रख ले, पीछे जेब में रखा हुआ है, पता भी नहीं चलेगा कब गया नीचे। पैर लटका के ओ मैं तो डर गई। सौरभ भाई करके दिखा। ओ मैं तो डर गई। गहरा भी हो सकता है, कोई भरोसा नहीं है भाई। इधर का नहीं है ना, इधर पत्थर है। ए सुन इधर पत्थर है। हाँ स्माइल तो कर। कह रही है तेरी स्माइल सब उड़ जाएगी, तू आगे तो देख। वेलकम बैक राहुल भाई। जिंदे वापिस आने की खुशी में क्या खिलाओगे? केसर देखो कितना छोटी सा पेड़ है और ये बड़ा होके इतना बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा भाई। कितना ऊंचा है यार ये, फुल मेहनत करते हुए। लड़की काम किया वैसे तू। आज बहुत तगड़ा वाला फोटोशूट हो गया, और दिक्कत एक ये हो गई है कि इस लड़की ने जितना भी फोटोशूट करा है उसके में आखिरी है पैसे। कह रही है मेरे को पहले पैसे दे, तेरे को फिर मैं वीडियो और फोटो दूंगी। यार ऐसे करेगी यार हम तो। यार तेरी वीडियो नहीं है मेरे पास, तेरी फोटो भी तो मेरे पास। और बोल आए हाय अब बोल। देख जो पैसे मैं तेरे को देने वाला हूँ वो तुम मेरे को मत दियो, हिसाब बराबर। नहीं हिसाब बराबर है ना। मैं तेरी फोटो तेरे को सेंड कर दूंगा, तो मेरी वीडियो मेरे को सेंड कर दियो बस। और क्या है ना भाई। लौट के बुद्धू घर को आए। अरे भाई एंट्री बंद हो गई। साहिबा बचा मेरे को। सारे लोग शांत हो गए जैसे है। ये वो वाला हो गया, शादी में नहीं होता। हाँ शादी में वीडियो वाले आते ना, खाते खाते लोग रुक जाते हैं। ये वीडियो बुरी ना बने। कैसा लग रहा है आपको लोगों को, मतलब क्या अच्छा लगा सबसे ज्यादा? हाँ छोले भटूरे, वाह
थैली में भर के लेके जाएंगे। सही है सही है। अरे ये देख ये हाँ। ओ गौरव भाई क्या हाल चाल? बस भाई बढ़िया। कैसा है खाना? बस एक नंबर है भाई। एक नंबर भाई। अरे वाह चलो खाओ। बस अभी करते हैं हम भी।